हाय फ्रेंड्स, होप यू आर कीपिंग वेल ओवर देयर। आज के सेगमेंट में हम बात करेंगे किस तरह से बोलना है हमें। जैसे बुखार है, मुझे ज़ुकाम है, उसे खांसी है। अक्सर बोलते हैं ही सफरिंग फ्रॉम कोल्ड, आई एम हैविंग ए फीवर। दिस इज़ रॉन्ग। हमने सही इंग्लिश कैसे बोली है? आई हैव गॉट ए फीवर, आई हैव गॉट ए कोल्ड। ए ज़रूर लगाना है, गॉट ए कोल्ड। मुझे 2 दिन से बुखार है। आई हैव हैड ए फीवर फॉर 2 days एंड आई हैव हैड ए कोल्ड फॉर 2 days, और आई हैव हैड ए कोल्ड सिंस येस्टरडे या सिंस मॉर्निंग, वट एवर। और ऐसे ही हमने करना है आई हैव हैड ए हैकिंग कॉफ। इसको कफ नहीं बोलना है, कॉफ बोलना है। दैट्स इट फॉर नाउ। थैंक्स फॉर वॉचिंग।